हाँ भाई ड्राइवर हो, सुन लियो, ये है मेहराब का ड्राइवर। और सारे के सारे काले कानून की वजह से गाड़ी ने छोड़ के नहीं घर ले जा रहे हैं। और भाई कल्याण ग्रुप वाले तुम भी सुन लियो, ये सब भाई जा रहे हैं और यह वीडियो आगे पहुंचाओ और तुम भी अपनी यूनियन करो जो भी होवे और यह काले कानून वापस ले आओ भाई। ये मेहराब गाड़ी खड़ी है, ये रही, ये ICM वाली भी खड़ी हैं और भी खड़ी हैं, जितने भी हैं सब जा रहे हैं भाई। ये गाड़ी छोड़ छोड़ के नहीं, ये खड़ी गाड़ी परेलू खड़ी है और गाड़ी संभालने बाबू